Anantam Shukrana Guruji for this beautiful, blissful divine satsang and giving us this beautiful opportunity of reading as well as listening to the Shiv Puran. Let's begin with the synopsis of last week. Last week we read chapter 26 and 27 of Shatarudra Samhita of the volume 3 of the Shiv Puran. In chapter 26 we read about the Vaishnatha incarnation of Lord Shiva. In this chapter, we read that formerly in Nandigram, there was an excellent prostitute whose name was Mahananda. She was beautiful, rich and prosperous and a devotee of Lord Shiva. She used to worship Lord Shiva with joy and devotion. Once Lord Shiva wanted to test her truthfulness and devotion, and he assumed the form of a merchant and went to her home. He appeared like a devotee of Lord Shiva with Tripundra on his head and ashes on his body. This prostitute worshipped this merchant and saw a gem-set bangle around his wrist. Now, as this prostitute saw this bangle, she wished to have it, and she asked the Brahmin. She asked the merchant that what would it take for her to have the bangle. Now the merchant asked her to be his wife for 3 full days and night, and this prostitute agreed. He also asked her for faithfulness and truthfulness, and she promised the same for the whole 3 days. Now, and he also gave a gem-set phallic image to this prostitute and asked her to preserve it. So she kept this phallic image in the middle of her dancing platform. In the middle of the night, due to Shiva's Maya, this platform caught fire and the phallic image got burnt, and the prostitute was not able to save this phallic image. This broke the heart of the merchant, who was none other than Lord Shiva, and he decided to end his life. He told the prostitute to arrange for a funeral pyre as he would enter into it. The prostitute told her kinsman to arrange for a funeral pyre, and without a doubt, this merchant entered into fire. Now this prostitute told her kinsman that since she had promised this merchant that she would be truthful to him, she would also enter into fire, and she gave away all her assets to the Brahmins and decided that she would enter it. Just as she remembered Lord Shiva and began entering the fire, Lord Shiva appeared in front of him and in front of her and told her that he was the merchant and he wanted to test her devotion and truthfulness, and he was happy with it and asked her to request for a boon. Now this prostitute requested Lord Shiva that he should take her as well as her kinsman to Shivalok. In the next chapter, chapter 27, we read about the Dvaishvara incarnation of Lord Shiva. Once there was a king named Bhadrayu, and he was sporting with his wife in a beautiful forest. He was an excellent devotee of Lord Shiva, and Lord Shiva wanted to test his steadfastness and his piety. So he, along with goddess Parvati, assumed the form of a Brahmin couple, and they created an illusionary tiger and went to a place where this king was and pretended that this tiger was trying to kill them. Now both sought refuge in the king and requested the king to save them from this angry tiger. Now just then he picked up his bow, but in the meantime the tiger grabbed the Brahmin's wife and ran away. Now this Brahmin cried a lot and lamented the king that his kingliness is of no use, as he could not save his wife. So the king was feeling very guilty. He fell on Brahmin's feet and requested the Brahmin to forgive him, and he also asked the Brahmin that he could request for anything that he desired. Now the Brahmin asked for king's wife, and king agreed. King also decided in his mind that after he would give his wife away, he would enter into fire because he could not save Brahmin's wife. So after giving his wife away, he arranged for a fire and remembered Lord Shiva. And just as he was about to enter fire, the Deshwara Brahmin revealed himself as Lord Shiva himself. And Lord Shiva told him that he passed the test of piety and steadfastness, and he could request for a boon.
Just then the king requested Lord Shiva to grant him and his family a place near him. And Lord Shiva granted him the boon, and then this king ruled for 10,000 years and then attained Shivaloka. Today we will be reading these chapters in Hindi, and Anjana aunty will be reading today. Enjoy the readings. Jai Guruji, Shukrana. Jai Guruji, Shukrana Guruji, Anantam Shukrana for giving me this opportunity. Bhul chuk maaf karna Prabhu. Bhagwan Shiv ke Dijeshwara तार की कथा, राजा भद्रायु तथा रानी कीर्तिमालिनी की धार्मिक दृढ़ता की परीक्षा। तदनंतर वैश्यनाथ अवतार का वर्णन करके नंदीश्वर ने दिजेश्वर अवतार का प्रसंग चलाया। वे बोले, तात, पहले जिन नृपश्रेष्ठ भद्रायु का परिचय दिया गया था और जिन पर भगवान शिव ने ऋषभ रूप से अनुग्रह किया था, उन्हीं नरेश की धार्मिक की परीक्षा लेने के लिए वे भगवान फिर दिजेश्वर रूप से प्रकट हुए थे। ऋषभ के प्रभाव से रणभूमि में शत्रुओं पर विजय पाकर शक्तिशाली राजकुमार भद्रायु जब राज्य सिंहासन पर आरूढ़ हुए, तब राजा चंद्रगद तथा रानी सिमंतिनी की बेटी सती स्वादी कीर्तिमालिनी के साथ उनका विवाह हुआ। किसी समय राजा भद्रायु ने अपनी धर्मपत्नी के साथ वसंत ऋतु में वन विहार करने के लिए एक गहन वन में प्रवेश किया। उनकी पत्नी शरणागत जनों को पालन करने वाली थी। राजा का भी ऐसा ही नियम था। उन राज दंपति की धर्म में कितनी दृढ़ता थी, इसकी परीक्षा के लिए पार्वती सहित भगवान शिव ने एक लीला रची। शिवा और शिव उस वन में ब्राह्मणी और ब्राह्मण के रूप में प्रकट हुए। उन दोनों ने लीला पूर्वक एक मायामय व्यग्र का निर्माण किया। वे दोनों वैसे बिहल हो व्यग्र से थोड़ी ही दूर आगे रोते चिल्लाते भागने लगे और व्यग्र उनका पीछा करने लगा। राजा ने उन्हें इस अवस्था में देखा। वे ब्राह्मण दंपति भी भय से बिहल हो महाराज की शरण में गए और इस प्रकार बोले। ब्राह्मण दंपति ने कहा, महाराज, हमारी रक्षा कीजिए, रक्षा कीजिए। वो व्यग्र हम दोनों को खा जाने के लिए आ रहा है। समस्त प्राणियों को कल के समान भय देने वाले ये हिंस प्राणी हमें अपना आहार बनाए, इसके पूर्व ही आप हम दोनों को बचा लीजिए। उन दोनों का ये करुणा क्रंदन सुनकर महावीर राजा ने ज्यों ही धनुष उठाया त्यों ही वो व्यग्र उनके निकट आ पहुँचा। उसने ब्राह्मणी को पकड़ लिया। वो बेचारी हा नाथ हा नाथ हा प्राणवल्लभ हा शंभो हा जगत गुरु इत्यादि कहकर रोने और बिलाप करने लगी। व्यग्र बड़ा भयानक था। उसने ज्यों ही ब्राह्मणी को अपना ग्रास बनाने की चेष्टा की, त्यों ही भद्रायु ने तीखे वाण से उसके मर्म में आघात किया, परंतु उन वाणों से उस महाबली व्यग्र को तनिक भी व्यथा नहीं हुई। वो ब्राह्मण को बलपूर्वक घिसाटता हुआ तत्काल दूर निकल गया। अपनी पत्नी को बाघ के पंच में पड़ी देख ब्राह्मण को बड़ा दुख हुआ और वो बारंबार रोने लगा। देर तक रोकर उसने राजा भद्रायु को कहा, राजन, तुम्हारे वे बड़े बड़े अस्त्र कहाँ हैं? दुखियों की रक्षा करने वाला तुम्हारा विशाल धनुष कहाँ है? सुना था तुम्हें 12,000 बड़े बड़े हाथियों का बल है, वो क्या हुआ? तुम्हारे शंख खड़ग तथा मंत्रास्त्र विद्या से क्या लाभ हुआ? दूसरों की क्षीण होने से बचाना क्षत्रिय का परम धर्म है। धर्मज्ञ राजा अपना धन और प्राण देकर भी शरण में आए हुए दीन दुखियों का रक्षा करते हैं। जो पीड़ितों की प्राण रक्षा नहीं कर सकते, ऐसे लोगों के लिए तो
जीने की अपेक्षा मर जाना ही अच्छा है। इस प्रकार ब्राह्मण का विलाप और उसके मुँह से अपने पराक्रमी की निंदा सुनकर राजा ने शोक से मन ही मन इस प्रकार विचार किया, अहो, आज भाग्य के उलट फर से मेरा पराक्रम नष्ट हो गया, मेरे धर्म का भी नाश हो गया, अतः अब मेरी संपदा, राज्य और आयु का भी निश्चय ही नाश हो जाएगा। यूं विचार कर राजा वद्रायु ब्राह्मण के चरण में गिर पड़े और उसे धीरज बांधते हुए बोले, ब्राह्मण, मेरा पराक्रम नष्ट हो गया, महामते, मुझ क्षत्रिय धर्म पर कृपा करके शोक छोड़ दीजिए, मैं आपको मनोवांछित पदार्थ दूंगा, ये राज्य, ये रानी और मेरा ये शरीर सब कुछ आपके अधीन है, बोलिए आप क्या चाहते हैं। ब्राह्मण बोले, राजन, अंध को दर्पण से क्या काम, जो भिक्षा मांगकर जीवन निर्वाह करता हो वो बहुत से घर लेकर क्या करेगा, जो मूर्ख है उसे पुस्तक से क्या काम, तथा जिसके पास स्त्री नहीं है वो धन लेकर क्या करेगा। मेरी पत्नी चली गई, मैंने कभी काम सुख का उपभोग नहीं किया, अतः काम भोग के लिए आप अपनी इसी बड़ी रानी को मुझे दे दीजिए। राजा ने कहा, ब्राह्मण, क्या यही तुम्हारा धर्म है, क्या तुम्हें गुरु ने यही उपदेश किया है, क्या तुम नहीं जानते कि पराई स्त्री का स्पर्श स्वर्ग एवं सुयस की हानि करने वाला है, पर स्त्री के उपभोग से जो पाप कमाया जाता है उसे सैकड़ों प्रायश्चित द्वारा भी धोया नहीं जा सकता। ब्राह्मण बोले, राजन, मैं अपनी तपस्या से भयंकर ब्रह्महत्या और मदिरा पान जैसे पाप का भी नाश कर डालूंगा, फिर परस्त्री संगम किस गिनती में है, अतः आप अपनी इस भार्या को मुझे अवश्य दे दीजिए, अन्यथा आप निश्चय ही नरक में पड़ेंगे। ब्राह्मण की इस बात पर राजा ने मन ही मन विचार किया कि ब्राह्मण के प्राणों की रक्षा न करने से महापाप होगा, अतः इससे बचने के लिए पत्नी को दे डालना ही श्रेष्ठ है, इस श्रेष्ठ ब्राह्मण को अपनी पत्नी देकर मैं पाप से मुक्त हो शीघ्र ही अग्नि में प्रवेश कर जाऊंगा। मन ही मन ऐसा निश्चय करके राजा ने आग जलाई और ब्राह्मण को बुलाकर उसे अपनी पत्नी को दे दिया। तत्पश्चात स्नान करके पवित्र हो देवताओं को प्रणाम करके उन्होंने अग्नि की दो बार परिक्रमा की और एकाग्रचित्त होकर भगवान शिव का ध्यान किया। इस प्रकार राजा को अग्नि में गिरने के लिए उद्धत देख जगतपति भगवान विश्वनाथ सहसा वहां प्रकट हो गए। उनके पांच मुख थे, मस्तक पर चंद्रकला आभूषण का काम दे रही थी, कुछ पीले रंग की जटा लटकी हुई थी, वे कोटि कोटि सूर्यों के समान तेजस्वी थे, हाथों में त्रिशूल खड्बांग कुठार ढाल मृग अभय वरद और पीनाक धारण किए बैल की पीठ पर बैठे हुए भगवान नीलकंठ को राजा ने अपने सामने प्रत्यक्ष देखा। उनके दर्शन जनित आनंद से युक्त हो राजा वद्रायु ने हाथ जोड़कर स्तवन किया। राजा के स्तुति करने पर पार्वती के साथ प्रसन्न हुए महेश्वर ने कहा, राजन, तुमने किसी अन्य का चिंतन ना करके जो सदा सर्वदा मेरा पूजन किया है, तुम्हारी इस भक्ति के कारण और तुम्हारे द्वारा की हुई इस पवित्र स्तुति को सुनकर मैं बहुत प्रसन्न हुआ हूँ। तुम्हारे भक्ति भाव की परीक्षा के लिए मैं स्वयं ब्राह्मण बनकर आया था, जिसे व्याघ्र ने ग्रास कर लिया था वो ब्राह्मणी और कोई नहीं, ये गिरिराज नंदिनी उमा देवी ही थी। तुम्हारे बाण मारने से भी जिसके शरीर को चोट नहीं पहुंची, वो व्याघ्र माया निर्मित था। तुम्हारे धैर्य का
देखने के लिए ही मैंने तुम्हारी पत्नी को मांगा था। इस कीर्ति मालिनी के और तुम्हारी भक्ति से मैं संतुष्ट हूँ। तुम कोई दुर्लभ वर मांगो, मैं उसे दूंगा। राजा बोले, देव, आप साक्षात परमेश्वर हैं। आपने संसारिक ताप से घिरे हुए मुझ अधम को जो प्रत्यक्ष दर्शन दिया है, यही मेरे लिए महान वर है। देव, आप वरदानों में श्रेष्ठ हैं। आपसे मैं दूसरा कोई वर नहीं मांगता। मेरी यही इच्छा है कि मैं, मेरी रानी, मेरे माता पिता पद्याकर वैश्य और उसके पुत्र सुनय, इन सबको आप अपना पार्श्ववर्ती सेवक बना लीजिए। तत्पश्चात रानी कीर्तिमालिनी ने प्रणाम करके अपनी भक्ति से भगवान शंकर को प्रसन्न किया और ये उत्तम वर मांगा। महादेव, मेरे पिता चंद्रगद और माता सिमंतिनी, इन दोनों को भी आपके समीप निवास प्राप्त हो। भक्तवत्सल भगवान गौरी पत्नी पति ने प्रसन्न होकर एवमस्तु कहा और उन दोनों पति पत्नी को इच्छानुसार वर देकर वे क्षण भर में अंतर्धान हो गए। इधर राजा ने भगवान शंकर का प्रसाद प्राप्त करके रानी कीर्तिमालिनी के साथ प्रिय विषय का उपभोग किया और 10,000 वर्षों तक राज्य करने का पश्चात अपने पुत्रों को राज्य देकर उन्होंने शिवजी के परम पद को प्राप्त किया। राजा और रानी दोनों ही भक्तिपूर्वक महादेव जी की पूजा करके भगवान शिव के धाम को प्राप्त हुए। ये परम पवित्र, पापनाशक एवं अत्यंत गोपनीय भगवान शिव का विचित्र गुणानुवाद जो विद्वानों को सुनाता है अथवा स्वयं भी शुद्ध चित्त होकर पढ़ता है, वो इस लोक में भोग ऐश्वर्य का प्राप्त कर अंत में भगवान शिव को प्राप्त होता है। इसी के साथ अध्याय 26 और 27 समाप्त। जय गुरु जी। शुक्राना गुरु जी।